આપઘાત કર્યું હોવાનું ફોરેન્સિક પોસ્ટમોર્ટમ રિપોર્ટમાં જાણવા મળ્યું મળતી માહિતી પ્રમાણે સુરતના મગદલ્લા રોડ પર આવેલ વીર ભદ્રા હાઇટ માં રહેતા પાંત્રીસ વર્ષીય અક્ષત જીગ્નેશભાઈ શાહ પત્ની અને દોઢ વર્ષનો પુત્ર માતા પિતા અને ભાઈ સહિતના પરિવાર સાથે કંપનીમાં સોફ્ટવેર એન્જિનિયર તરીકે છેલ્લા ત્રણ વર્ષથી વર્ક ફ્રોમ હોમથી કામ કરતો હતો સોફ્ટવેર એન્જિનિયર અક્ષત શાહ ગત મંગળવારે બપોરે ઘરેથી ઓફિસના કામ માટે જવાનું કહીને નીકળ્યો હતો આ દરમિયાન સાંજે પાંચ વાગ્યાના અરસામાં વેસુ વિસ્તારની આગમ વિવ્યાના હોટેલમાં ગંભીર ઈજાગ્રસ્ત હાલતમાં મળી આવ્યો હતો જેમાં તેના શરીરના ગળા હાથ અને પગમાં ચાકુના ઘા મારેલા હતા શંકાસ્પદ આ બનાવ અંગે વેસુ પોલીસને જાણ કરતા ઘટના સ્થળે દોડી જઈને તપાસ હાથ ધરી હતી ત્યારે પોલીસને એક સુસાઇડ નોટ મળી આવી હતી જેને કબજે કરી છે અક્ષત શાહના મૃતદેહનું પોલીસે નવી સિવિલ હોસ્પિટલમાં ફોરેન્સિક પોસ્ટમોર્ટમ કરાવ્યું હતું જેમાં તેના શરીર ઉપર મલ્ટિપલ ઈજા ચોથા માળેથી પડતું મૂકતા તેના માથા જાઘના ભાગે ઈજા થતા મોત નીપજ્યું હતું જેમાં તેણે આપઘાત કર્યો હોવાનું પ્રાથમિક રિપોર્ટમાં જણાયું છે છતાં મૃતકના પરિવાર દ્વારા તેની હત્યા કરવામાં આવી હોવાના આક્ષેપ કરતા પોલીસે મોબાઈલ ફોન કબજે કરીને કોલ ડિટેલ અને સીસીટીવી કેમેરાના ફૂટેજના આધારે વધુ તપાસ શરૂ કરી તો પોલીસ દ્વારા હાથ ધરવામાં આવેલી તપાસમાં મૃતક અક્ષત બપોરે એક વાગીને સત્યાવીસ મિનિટે આગામ વિવ્યાના એલિગન્ટ હોટલમાં જતો સીસીટીવી ફૂટેજમાં કેદ થયો એ સાથે જ ચોથા માળેથી નીચે પટકાયો હોવાનું પણ જાણવા મળ્યું અને સાથે જ પોલીસ તપાસમાં અક્ષતે હોટલની નજીકમાં જ આવેલી એક દુકાન પરથી રેમ્બો છરાની ખરીદી કરી હોવાનું સામે આવ્યું છે આ દુકાનમાં એક વાગીને ચૌદ મિનિટે રેમ્બો છરો ખરીદી કરીને જતો સીસીટીવીમાં કેદ आगम विवियाना एक कॉम्प्लेक्स है वहां पे एलिगेंट इन करके होटल चलता है जो फोर्थ फ्लोर पे होटल है उसके रूम नंबर 404 से छलांग लगा के एक आदमी ने सुसाइड कर लिया ऐसा इंफॉर्मेशन पुलिस को मिला था तो आगे फर्दर इन्वेस्टिगेशन में पता किया तो ये व्यक्ति जो है इसकी उम्र करीब 30 वर्ष है अक्सर मुकेश भाई शाह करके है ये सॉफ्टवेयर इंजीनियर है और एक नीलांशो करके कंपनी है उसके लिए वर्क फ्रॉम होम करता है और करीब सालाना जो पैकेज है वो पचास लाख के आसपास है रिसेंटली ही अक्सद की शादी हुई थी और उनकी वाइफ है वो डॉक्टर है एक बच्चा है उनके डेढ़ साल का और उस दिन जब हमने तपास किया तो करीब डेढ़ बजे के आसपास अक्सद जो है वहाँ होटल में एंट्री करता है टाटा की गाड़ी अपनी बेसमेंट में खड़ी करता है और ऊपर जाके रिसेप्शन से एक रूम बुक करता है रूम बुक करके रूम देख के आता है और फिर आ, होटल में चला जाता है और करीब पाँच बजे के आसपास में वहाँ से ये जंप करता है बाद में जब पुलिस वहाँ पे गई तो हमने जब पीएम रूम में जाके बॉडी देखी डॉक्टर्स के साथ में मिलके तो बॉडी से बहुत सारे शार्प कट के निशान थे जो किसी चाकू से किए हुए हों या किसी दूसरे तो उस टाइम ऐसा लगा कि सुसाइड है कि हत्या है इस तरह का भी प्रश्न सामने आया क्योंकि तो इतनी ज्यादा इंजरी उनकी बॉडी के ऊपर थी गले के ऊपर पैरों के ऊपर शरीर पे एक दो जगह और घर में भी इंजरी थी जो काफी शार्प इंजरी थी तो वहाँ की इस तपास में हमने होटल के सारे सीसीटीवी भी देखे तो होटल का जो रूम है चार सौ चार उसके बाथरूम में पूरा बाथरूम ब्लड से सना हुआ था और वहीं पे एक चाकू मिला वो चाकू नया ही एकदम चाकू खरीदा हुआ था उसके ऊपर जहां से खरीदा उसका स्टिकर और चाकू का जो पैकेट है वो भी रूप से हमें मिला तो बाद में हमने उसकी तपास की तो बगल में एक संगीता स्टील करके स्टील का एक शॉप है वहां से वो चाकू खरीदा हुआ था वहां पूछताछ की गई तो एक बज के सोलह मिनट के ऊपर दो सौ साठ रुपए ऑनलाइन पे करके खुद जो मृतक है अक्षत मुकेश भाई साहब उसने ही वहां से वो चाकू खरीदा था खरीद के लेके आया। उनके पास में एक बैग बरामद हुआ जिसमें लैपटॉप, मोबाइल फोन एक डायरी और एक जींस और कुछ केस और पर्स उस बैग से बरामद हुआ एक साथ में जो डायरी थी उसमें सुसाइड नोट भी लिखा हुआ था इसमें किसी के ऊपर एलिगेशन नहीं किया हुआ है लेकिन आ, सबको अपने जीवन के प्रति निराशा जाहिर की हुई है और घर वालों से माफ़ी मांगी हुई है और सबको कि मुझे माफ कर दीजिए और इस तरह से मैं यहाँ रहने लायक नहीं हूँ मुझे गुठन हो रही है इस तरह की चीज़ें उसमें लिखी हुई है किसी के ऊपर कोई आरोप प्रत्यारोप घर वालों पर या बाहर के व्यक्ति पे उसमें नहीं किया गया है वो हैंडराइटिंग जो है वो आ, उनकी जो पुरानी स्पेसिमैन हैंडराइटिंग है उसके साथ में हम लोग मैच करवा रहे हैं इससे पहले उन्होंने करीब पाँच बजे अपनी कंपनी को एक मेल भी किया नीलानसो डॉट जो कंपनी है सीईओ उनको एक मेल किया उस मेल में लिखा हुआ था कि कृपया करके मेरी वाइफ जिनका नाम ये है मोबाइल नंबर ये है उनको आप इन्फॉर्म कर दीजिए कि मैं ये होटल के रूम नंबर 404 में हूँ थैंक्स एंड सॉरी इतना कह के एक मेल किया हुआ था तो इमेडिएटली कंपनी कंपनी वालों ने उनकी धर्मपत्नी को इन्फॉर्म किया उन्होंने जो होटल का नाम था उसके मोबाइल नंबर सर्च करके होटल वालों से बात की जब ये बात कर रहे थे उतनी देर में उन्होंने विंडो से जंप लगा दिया और नीचे गिरने से तो वो इंजरी से और जो कट लगे थे शरीर में ब्लड की कमी होने से जो अक्षत है उसकी डेथ हो गई और उनका जितना लैपटॉप मोबाइल ये सब है वो हमने एफ को भेजा है ताकि उसके अंदर जो भी अगर कुछ डाटा है तो वो डाटा है उसको इन्वेस्टिगेशन के पर्पज के लिए इन्वेस्टिगेशन में रखा जा सके तो दोनों मोबाइल और लैपटॉप उनको एफ में भेज दिया गया वहां से जितने भी पुरावा मिले चाकू है